खांसी के लिए घरेलू उपचार। पहला उपाय, थोड़ा सा घी हल्की आंच पर गरम करें। उसमें 1 से 2 काली मिर्च डालें। बाद में पिसी हुई मिश्री मिला दें और काली मिर्च निकालकर इस मिश्रण का सेवन करें। इससे खांसी में राहत मिलती है। और दूसरा उपाय, खांसी होने पर सौंठ, सूखी अदरक को दूध में उबालकर पीने से कुछ दिनों में खांसी में सुधार आता है। नोट में ये घरेलू नुस्खे सामान्य जानकारी पर आधारित हैं। गंभीर समस्या में डॉक्टर की सलाह जरूर लें। सेहत से जुड़ी ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, क्योंकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और परिवार और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।